मध्य प्रदेश के दतिया से कानून व्यवस्था का ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे, क्योंकि यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। 2008 से 2026 तक पुलिस द्वारा जो देसी कट्टा बरामद किए गए थे, उन सभी कट्टों पर पुलिस द्वारा रोड रोलर चलवाया गया। इस तरह की कानून व्यवस्था देखकर सोशल मीडिया देखने वाले सभी लोग हैरान रह गए, क्योंकि 2008 से 2026 तक का एक काफी बड़ा समय होता है, जिसके बीच में उन्होंने सभी कट्टों को एक साथ इकट्ठा भी किया और संभाल कर भी रखा, क्योंकि ऐसा करना हमारी कानून व्यवस्था के लिए एक बहुत अच्छा निर्देश है। न्यूज आपके साथ, फॉलो एंड सब्सक्राइब। जय हिंद।